गाइस, वेलकम टू द न्यू वीडियो। सो आज की वीडियो में हम मेन पार्ट जा रहे हैं। जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था लास्ट वीडियो में, मैंने बोला था कि मैं आपको मेन पार्ट घुमाने ले जाऊंगा। तो आज हम मेन पार्ट की वीडियो बना रहे हैं और आज एक सडन राइड प्लान हुआ है जो कि मेन पार्ट के लिए। और मुझे 11 बजे पता चला कि ट्रिप जाना है, तो कैमरा वैमरा सब कुछ चार्ज नहीं था, लेकिन जल्दी सब चार्ज में लगाया और 12 बजे का टाइम दिया गया था, लेकिन निकलते निकलते लेट हो ही जाता है। तो आज वीडियो हम डायरेक्ट पेट्रोल पंप से स्टार्ट कर रहे हैं और पहले गाड़ी में पेट्रोल फ्यूल अप कर लेते हैं और फिर मैं आपको रास्ते में चलते बताता हूँ आगे हो क्या रहा है। ठीक है, तो हमारे साथ टोटल 4 बाइकें जानी है, जो कि है बेनेली 250 लियोनचिनो है, लियोनचिनो 250। दूसरी बाइक है पल्सर 200 NS, एक है ड्यूक 250 और एक है 390 एडवेंचर। 2 बाइक्स और आने वाली थी, जो कि थी एक हिमालयन और एक थी ड्यूक 200, जो कि भाई लोग भटगांव से आ रहे थे, लेकिन उधर बहुत तेज़ बारिश हो गई, इस चक्कर में वो आ नहीं पाए। इसलिए फ़िलहाल ये 4 बाइक थी और एक कार थी जो कि थी होंडा की इओन। तो हम लोग ने सबसे पहले पुलिस लाइन में फिलअप किया और यहाँ से बस निकल चले हैं। तो कुछ देर चलने के बाद जैसे ही हम कटजी पहुंचते हैं तो बारिश स्टार्ट हो जाती है और हमने उस टाइम रेनकोट पहना नहीं था, लेकिन प्लानिंग पूरी थी, हमने रेनकोट कैरी किया था, तो हमने थोड़ा सा रेन को रुकने दिया और बस राइड स्टार्ट किया। और अब आगे चलते चलते मैं आपको बताता हूँ। तो बारिश हो रहा है अभी, हम लोग मेन पार्ट के भी टॉप में। अभी मेन जो हम लोगों को जाना है मेहता पॉइंट अभी दूर है, लेकिन थोड़ा ट्रैवल कर चुके हैं। तो अपने साथ अभी टोटल 4 बाइक है और एक कार है। और पहली बाइक है अपनी NS, दूसरी ड्यूक 250, 390 एडवेंचर और पीछे लियोनचिनो 250 जो कि अंबिकापुर 1 है, ये भी एक है। ठीक है, और बहुत सारे भाई लोग हैं, मैं आपको सब लोगों को बाद में मिलाऊंगा, उनसे बाद में करेंगे। बहुत सारे लोग हैं और बारिश हो रहा है, तो पहले चलते हैं क्योंकि भीग जा रहे हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ मौसम, ऐसा कुछ है मौसम। तो वीडियो के साथ बने रहे, आगे देखते रहे। और ये एक हंसी का पात्र वाला आदमी है, इसको देखते रहे, जिंदगी में आपको बहुत खुशी मिलेगी। और चलते हैं। Turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. तो कुछ दूर जाने के बाद ही हमको एक एक्सीडेंट दिखता है, जो कि है एक स्कॉर्पियो। और तो हम यू टर्न मार के फटाफट आते हैं देखने के लिए क्या हुआ करके। तो बहुत ही गंदा एक्सीडेंट हुआ था, स्कॉर्पियो पूरी पलट चुकी है। बस हम यही दुआ कर सकते हैं कि जो भी उसके अंदर बैठा हो सेफ़ हो। और भाई साहब हमारे कैमरा लेके ऐसे चल रहे हैं कि मीडिया पुलिस वालों को चिंता ही नहीं है, फालतू सोटा उठा जाओगे भाई, आराम से रहो। तो ये दिखा रहा हूँ आपको मैं, वो ऐसा क्या होता है ना, वो महंगी महंगी गाड़ियों में जब 3-3 लाख की गाड़ी में बैठते हैं ना लोग तो ऐसे ही छिटकता है पीछे। मोटा का वो तो छिटका दिया मुंह में छिटका दिया। मोटा का छोटा भाई भी है, छोटा भाई ना। हाँ
वो जो है वही है क्या, और कोई है? हाँ, बहुत टाइट है वैसे। तो सर्विस कराना ही पड़ेगा, पता है गाड़ी कि गाड़ी अब जाम चलने लगा है गाड़ी। अरे उसने एक्सीलेटर तो देख। हाँ देखा हूँ ना, तो चलने में पता नहीं चल रहा है ना, ये खड़े खड़े में लगाएगा तो बहुत। और इन लोग रात में चला दिया गाड़ी को, जब बोला हुआ कि 100 के अंदर चलाना। आते समय ना मॉनिस्ट्री भी घुसेंगे थोड़ा सा, यहाँ वाला तिब्बती वाला थोड़ा सा घुस के निकल जाएंगे वीडियो बनाने की वजह से। ओके सो हम लोग मेहता पॉइंट पहुंच गए हैं और गाड़ी यहाँ पार्क करने के बाद आगे जाया जा रहा है। ये महान हस्ती भाग रहे हैं, तो आगे चलते हैं और व्यू दिखाते हैं आपको कि कैसा है व्यू। और अभी मैं लियोनचिनो चला के देखा, जो कि अब किसी के पास है नहीं अंबिकापुर में, तो पहली बार चलाने को मिला है, तो काफ़ी सही है। मेरे को लगता था कि बहुत अंडर पावर होगा, लेकिन ठीक है। तो आगे लोकेशन दिखाते हैं। यहाँ ज़्यादा कुछ देखने के लिए नहीं, तो हम लोग उस साइड जा रहे हैं, थोड़ा सा आगे है मेहता पॉइंट का। मैं आपको मेहता पॉइंट अभी दिखा दिया, ये मेहता पॉइंट है और कोई लोकेशन है शायद आगे में जो हम लोग दोस्त लोग देखे हुए हैं, तो चलते हैं वहाँ पे डायरेक्ट और वहीं आपको मिलते हैं, ठीक है। ओके सर, जहाँ हम जा रहे हैं तो वो जगह है, अगर आपको छोटा सा गाड़ी दिख रहा होगा, और यहाँ से गाड़ी क्रॉस नहीं हो रहा है भाई, एक बार गिर चुका है। गिर गया। ओके सो 2 गाड़ी पार हो गया, 2 उधर है, 2 यहाँ पे है। दोनों गाड़ी हम लोग का अच्छे से पार हो गया, क्योंकि हम लोग ने समझदारी दिखाया, उधर से ना पार करके इधर से पार किया। और 2 लोग तो बड़े प्यार से गिरे हैं, बहुत प्यार से। तो अभी एक भाई है जिसके पैर में लगा हुआ है, इसको उठा के लाना है, तो पहले उसको उठा के ले आते हैं, फिर आगे चलते हैं। तो ये रहा यहाँ का जगह। आगे उधर देखते हैं, उधर जैसे कि मेहता पॉइंट में देखे थे वैसा ही कोई वैली टाइप का हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मेन उसी के लिए आए हैं हम लोग आज, और आज बहुत सही मौसम में आए हैं, क्योंकि बारिश के मौसम में यहाँ की खूबसूरती बढ़ जाती है। तो पहला एक्सपीरियंस है, और भले घर के पास है लेकिन बारिश में पहली बार आया हूँ। तो चलते हैं आगे और आगे का व्यू दिखाते हैं क्या है। हाँ चल, आराम से लाना। तो ये भाई निकाले जा रहा है, आने दे कंडक्टर आशीष के साथ, आने दे छठा। एक काम करना, इसमें चढ़ा के पार कर, उधर थोड़ा कोने में करना, और हाँ नहीं इस टीला में ये हल्का सी इधर आ गया तो निकलेगा, पीछे कर। अभी घूम गया ना गाड़ी। उठा के फिर देंगे आराम से, इतने साल होंगे। अंबिकापुर के इतिहास में पहली बार इयोन का आप एडवेंचर देख रहे हैं। एक पत्थर डाल देना, उसके ऊपर से चढ़ेगा ना, तो अगर प्लेन पत्थर होता तो हाँ चल सीधा काटना, सीधा हाँ टूट जाएगा। चल निकल रहा, दबा। ठीक है। बस। अरे चकला राम कर देगा ये। मेरे से ये हो गया, ये दिख रहा होगा। बड़ा दिक्कत हो गया, पर कोई बात नहीं। अभी शूट कर रहे हैं यहाँ पे, तो गाड़ी लेके आ रहा है वो, तो या शूट करते हैं फिर आगे। अच्छा व्यू।
चलो चलो कोई दिक्कत नहीं है, सब गिरा, तुम भी गिरा दिया एक बार, कोई दिक्कत नहीं, अपनी गाड़ी गिराया हो। गियर व्हीली मार दिया है। अरे